बहुत ज़्यादा पेन कर रहा था और ये दोनों तरफ से इट्स लाइक मेरे ये बिल्कुल जैम हो गया था बहुत ज़्यादा। और ये यहाँ से यहाँ तक पूरा बैक पूरी जैम हो गई थी और मैं नेक भी नीचे कर रही हूँ या ऊपर कर रही हूँ, तो इट्स लाइक मेरे को बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम पेन हो रहा था। समटाइम्स इट फील लाइक कि मेरी नेक ही गिर जाएगी, इतना एक्सट्रीम पेन था। नाउ आई एम फीलिंग मच मच बेटर। मेरा सर ने अलाइनमेंट किया है और उससे पहले थोड़ा प्री एक्सरसाइजेस आई गेस मसल रिलीज वर्क सर ने मेरा किया है, विच मेक्स मी रियली फील मच मच बेटर। अब मेरे को मूवमेंट्स में और आई एम फीलिंग एक्चुअली रिलैक्स कि मेरी बॉडी बहुत फ्री हो गई है। पहले मैं मूव नहीं कर पा रही थी अपनी बॉडी को, विच आई एम फीलिंग वेरी वेरी मच। प्रॉब्लम कब से है आपको? मुझे ये 6 साल से ज्यादा हो गया जो ये मेरे को प्रॉब्लम हो रहा है, और ये अब 6 साल के बाद मुझे ये पहली बार लग रहा है कि मेरी बॉडी काफी रिलीज हो गई है। अदरवाइज मुझे लग रहा था मैंने बहुत सारा वेट, अपना पोस्चर बहुत ज्यादा खराब हो गया था, शोल्डर्स एक तरफ टिल्ट हो रहे थे। नाउ आई कैन फील इट कि मेरे को बहुत ज्यादा रिलैक्स फील हो रहा है, जिसकी वजह से मेरे शोल्डर्स आई कैन फील इट बैलेंस हो गए।